हेलो गाइस, ये इलेक्ट्रिक केतल है। ये है कंपनी प्रेस्टेज का है। तो गाइस इसमें इंडिकेटर चल रहा है, तो ये पानी गर्म नहीं कर रहा। तो गाइस हम लगा के एक बार चेक करते हैं कि इंडिकेटर चल रहा है कि नहीं। चलो गाइस लगाते हैं। देखो गाइस हम बोर्ड में प्लग लगा दिए हैं और गाइस इसको ऑन करते हैं। देखो गाइस हम ऑन कर रहे हैं। देखो गाइस ये इंडिकेटर है, ये देखिए गाइस इंडिकेटर है। तो हम अब स्विच से ऑन करते हैं। देखो गाइस स्विच से ऑन किया, ऑन करने पे गाइस इंडिकेटर ऑन हो गया, लेकिन गर्म नहीं हो रहा। देखो गाइस आप हाथ में डालना, लेकिन मैं चेक ऐसे ही कर रहा हूँ क्योंकि ये ख़राब है, मुझे मालूम है। तो आप कभी ऐसे चेक करते हो तो पानी डाल कर चेक करना गाइस। देखिए गाइस इंडिकेटर ऑन है। तो गाइस चलिए हम इसको खोल के देखते क्या दिक्कत है। तो गाइस देखिए इसका पीछे पेंच वाले सिस्टम लगा हुआ है। हम तीनों पेंच को फटाफट खोल लेते हैं। देखो गाइस हम तीनों पेज को निकाल लेते हैं। तो देखिए गाइस हम तीनों पेज निकाल लिया। अब इसको हम खोल के देखते हैं इसमें क्या दिक्कत है। गाइस देखिए खोलते ही दिख गया इसमें है ये तार का जो पिन है जला हुआ है, और इधर भी कार्बन आया हुआ काफ़ी ज़्यादा। तो हम इसको एलिमेंट को चेक करते हैं। पहले एलिमेंट ओके है कि नहीं ये चेक करते हैं। गाइस ये एलिमेंट है 1500 वाट का एलिमेंट लगा हुआ है, तो हम इसको चेक करते हैं। चलो गाइस चेक करते हैं। गाइस हम इसको मीटर को कंटिन्यू पे रखेंगे। ये देखिए गाइस पहले हम चेक करेंगे वीव कर रहा है कि नहीं मीटर। इसके बाद देखिए गाइस बहुत हल्का सा आवाज़ है। देखिए गाइस ध्यान से देखना। देखो गाइस ये ओके है, कंटिन्यू वीव कर रहा है। देखो गाइस ओके है, कंटिन्यू वीव कर रहा है। देखो गाइस एलिमेंट ओके है। हम आगे इसको इस पर कनेक्टर लगाते हैं। इसको काट के दूसरे न्यू कनेक्टर लगाएंगे गाइस। ठीक है गाइस हमारे पास पिन नहीं रखे हुए, हम इसको लगाएंगे नया पिन। अब इसको कनेक्शन को काट के नए तरीके से हम जोड़ते हैं। देखिए गाइस कार्बन आ गया था, इसको हम छीलेंगे और इस वाले को भी छीलेंगे। देखिए गाइस ये छील लें दोनों को आपस से बढ़िया से ऐड के। इसके बाद इसमें हम ये वाली कनेक्टर लगाएंगे। देखिए गाइस यहाँ वायर दिखाई दे रहा है, ये देखिए। तो हम इसको अब टाइट कर देते हैं। तो गाइस देखिए यहाँ पे इसको आराम से इस पर रख के इसको हम प्रेस कर देंगे गाइस। ये देखो गाइस प्रेस हो गया है। ये देखो गाइस लग गया है, निकलेगा नहीं। बढ़िया से हमने प्रेस कर दिए हैं गाइस ऐसे करके रिपेयर। अब इसमें देखिए गाइस कार्बन लगा हुआ है, तो कार्बन को हम थोड़ा साफ़ कर लेते हैं। ये हमारे पास ये हम घिस के इसको साफ़ कर लेंगे। देखिए गाइस कितना कार्बन था, थोड़ा सा साफ़ करके। देखिए गाइस साफ़ हो चुका है। हम इसमें अब ये वाली कनेक्टर लगा देंगे। देखिए गाइस ये लग गया है। देखो गाइस लग गया है। देखो गाइस कनेक्टर हम बढ़िया से लगा दिए हैं। हम इसको वापसी पैक कर लेते हैं। देखिए गाइस इंडिकेटर को इंडिकेटर की जगह पर लगाते हैं। इंडिकेटर लगा दिए हैं। अब इसको हम जहाँ जहाँ पेंच लग रहा है पेंच वाली जगह है बढ़िया से फिट कर देते हैं। गाइस हम तीनों पेंच अब लगाते हैं। गाइस देखो मैं तीनों पेज टाइट कर लिए हैं। गाइस हम चेक करेंगे क्या ओके है कि नहीं। तो गाइस हम इसमें हमने लगा दिए हैं और हम लगा के चेक कर रहे हैं, तो चल रहा है। तो गाइस हम इसमें पानी डाल के चेक करते हैं। कर दिया पानी डाल के, उसके बाद हम चेक करते हैं। तो गाइस हमने पानी डाल दिए हैं
और हम इसको ऑन करते हैं। देखो गाइस पानी गर्म होने लग गया है। तो गाइस बुलबुले आ रहे हैं, ये देखो गाइस बुलबुले आने लग गया। तुम्हारी इलेक्ट्रिक केटल ओके हो गया गाइस। देखो गाइस हमारा वीडियो आपको अच्छा लगा तो प्लीज़ लाइक सब्सक्राइब कीजिए। थैंक यू गाइस।